चिंटू ये आइसक्रीम तेरे लिए और केले मेरे लिए, ये लॉलीपॉप तेरे लिए और सेब मेरे लिए, ये बर्गर तेरे लिए और आम मेरे लिए, ये चॉकलेट तेरे लिए और ये जूस भी तेरे लिए। चिंटू रुक जा, ये तेरी मम्मी नहीं मॉन्स्टर है। लेकिन उससे पहले तुम तुम्हारे पापा से प्यार करते हो तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो और कमेंट पे आई लव पापा लिख दो। और अगर नहीं करते हो तो मैं समझ जाऊंगा तुम तुम्हारे पापा से प्यार नहीं करते हो। बाप रे, मैं तो पकड़ा हो गया। चिंटू इन चीजों से हमें बीमारी होती है, हमें ये बाली चीजें खानी चाहिए।